अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है सभी भाईजान। सब खैर खैरियत है। ये एसी है जर्नल के, डक्ट 5 टन 4 टन 410 फ्री 3 फेस की इंस्टॉलेशन करी है। कुछ में जो है एरर आ रहा है। सारी इंस्टॉलेशन की है, सारी ये पाइपिंग केबल ट्रैक लगा के, चैनल लगा के। ये अभी काम चल रहा है इसका, केबल वगैरह फिटिंग। ये सब बिजली की तारें डालेंगे इसमें। सारे डक्टे सी